साथियों नमस्कार। आप सुन रहे हैं कवि देवेंद्र कुमार दिवाकर की रचनाएं, उन्हीं की जुबानी अमृत कलश पर। साथियों, होली का त्योहार आ पहुंचा है। इस त्योहार को हम रंगों की धूम में मनाते हैं। इस होली के संबंध में एक कथा है, सुने। सृष्टि के आदि में दो असुर थे, भाई भाई, हिरण्याक्ष और हिरण्यकशिपु। उन दोनों की एक बहन थी जिसका नाम था होलिका। हिरण्याक्ष को भगवान विष्णु ने नृसिंह का रूप धारण करके मार डाला था। तभी से हिरण्यकशिपु विष्णु भगवान का दुश्मन हो गया था। हिरण्यकशिपु के एक पुत्र था प्रहलाद। भगवान विष्णु की चिढ़ से उसने अपनी प्रजा को अपना नाम दिलाना शुरू किया। कहा कि इस सृष्टि का भगवान मैं हूं, कोई विष्णु आदि नहीं। प्रजा डर के मारे उनका नाम लेती थी, किंतु उसका पुत्र प्रहलाद विष्णु भगवान का भक्त था। वह तो विष्णु भगवान का ही जाप करता था। हिरण्यकशिपु ने उसको बार बार समझाया, किंतु प्रहलाद नहीं माना। प्रहलाद ने अपने पिता को बहुत से तर्क वितर्क दिए कि पिताजी, इस सृष्टि के ईश्वर विष्णु ही है, आप उन्हीं की आराधना करो। किंतु उसके पिता ने उसको डांट बताकर कहा कि अगर तू विष्णु का जाप करेगा तो मैं तुझको मरवा दूंगा। प्रहलाद ने कहा, पिताजी आप कौन होते हो किसी को मारने वाले? जब तक देव की इच्छा नहीं तब तक आप कुछ नहीं कर सकते। इससे रुष्ट होकर राजा ने यानी हिरण्यकशिपु ने अपने सैनिकों को आज्ञा दी कि इसको समुद्र में फेंकवा दो। उस शिशु को, जिसकी अवस्था 5 वर्ष की थी, समुद्र में फेंकवाया, किंतु वह वहां से भी जीवित आ गया। फिर उसको पर्वत से गिरवाया, किंतु वहां भी विष्णु भगवान ने उसको बचा लिया। फिर सांपों से डसवाया, किंतु उसके प्राण नहीं गए। फिर उसको जहर पिलाया गया, किंतु विष्णु भगवान सभी जगह उसकी रक्षा करते गए। अंत में हिरण्यकशिपु ने सोचा कि मेरी बहन जो होलिका है, उसने बहुत वर्ष पूर्व तपस्या करके ब्रह्मा जी से वरदान प्राप्त किया था कि मैं अग्नि में नहीं जलूंगी। अतः उसी को चिता में बिठलाकर और प्रहलाद को जबरन उसकी गोद में बिठाकर आग लगा दी जाए, जिससे प्रहलाद मर जाएगा और होलिका बच जाएगी। किंतु वह यह भूल गया था, ब्रह्मा जी ने कहा था कि अगर तुम किसी प्राणी की हिंसा करोगी और आग में हिंसा के लिए किसी जीव का अनिष्ट करने के लिए प्रवेश करोगी, तब तुम जल जाओगी। निस्वार्थ भाव से किसी की प्राण रक्षा के लिए तुम अग्नि में प्रवेश करोगी, तब आग तुमको नहीं जला पाएगी। लेकिन काल सभी का आता है। वे बहन और भाई इस बात को भूल गए कि हम किसी की हिंसा कर रहे हैं। तब चिता तैयार की गई और होलिका की गोद में प्रहलाद को जबरन दे दिया गया, यह कहकर कि तुम्हारी बुआ भी तो तुम्हारे साथ है, देखते हैं कौन मरता है कौन बचता है।
चिता में आग लगाई गई। किंतु ब्रह्मा जी के वरदान से कि अगर किसी जीव की हिंसा के लिए तुमने अग्नि में प्रवेश किया तो तुम जल जाओगी, अतः होलिका जल गई। प्रहलाद को भगवान विष्णु ने बचा लिया। तभी से होलिका का त्योहार हम मनाते आ रहे हैं, क्योंकि प्रहलाद की रक्षा के लिए भगवान विष्णु ने अग्नि में प्रवेश किया था और अग्नि देव स्वरूप भी है और विष्णु भगवान के अंशभूत भी। तो इस होलिका पर हम सभी अपनी नई फसलों को प्रथमतया होलिका में भेंट देते हैं, जिसमें अपने अपने क्षेत्रों में जौ, गेहूं, चना, मटर इत्यादि अनेक फसलें हैं जो प्रथमतया विष्णु भगवान और अग्निदेव को समर्पित करके पीछे मानव जाति उपभोग करती है। तो यह थी कथा होलिका की। अब सुने गीत आई रे होली। ले आई होरी रंगों के फव्वारे, ले आई होरी रंगों के फव्वारे, नाचो गाओ ढोल बजाओ मस्त बने मतवारे, ले आई होरी रंगों के फव्वारे, ले आई होरी रंगों के फव्वारे। गली गली में धूम मची है रंगों की अब कीच जमी है, गली गली में धूम मची है रंगों की अब कीच जमी है, मुखड़े है सबके मतवाले पहचाने ना अब घर वाले, मुखड़े है सबके मतवारे पहचाने ना अब घर वाले, लुटे पिटे है वस्त्र फटे से बदन से बहते रंगों के परनारे, ले आई होरी रंगों के फव्वारे, ले आई होरी रंगों के फव्वारे। फाग रगा सतरंगी रंग में, फाग रगा सतरंगी रंग में, कीप जले माधव के घर में, फाग रगा सतरंगी रंग में कीप जले माधव के घर में, होली की ज्वाला में जलकर खुशबू तिलहन महके अंबर, होली की ज्वाला में जलकर खुशबू तिलहन महके अंबर, चना मटर गेहूं की बाली शोर मचाते अब मतवारे, ले आई होरी रंगों के फव्वारे, ले आई होरी रंगों के फव्वारे। और हमारे ब्रज में किस प्रकार की होली मनाई जाती है? लठमार। ब्रज की होली शीश चढ़ी है, ब्रज की होली शीश चढ़ी है, मार के लठ मुस्कान गढ़ी है, ब्रज की होली शीश चढ़ी है, मार के लठ मुस्कान गढ़ी है, गोप किशोर धूम मचाए माधव को भी खूब नचाए, गोप किशोर धूम मचाए माधव को भी खूब नचाए, प्रीत प्रीत है गीत नए है, प्रीत प्रीत है गीत नए है, नहीं है अब हम न्यारे, ले आई होरी रंगों के फव्वारे, ले आई होरी रंगों के फव्वारे, नाचो गाओ ढोल बजाओ मस्त बने मतवारे, ले आई होरी रंगों के फव्वारे, ले आई होरी रंगों के फव्वारे। और हमारी धरा का रंग हरा भरा और अंबर का लाल हो जाता है। इस समय में धरती पर अनुराग बढ़ा है, धरती पर अनुराग बढ़ा है, धरती पर अनुराग बढ़ा है, अंबर में अंगराग चढ़ा है, धरती पर अनुराग बढ़ा है, अंबर में अंगराग चढ़ा है, छाई कैसी लाली लाली फागुन की सुंदर खुशहाली, छाई कैसी लाली लाली फागुन की सुंदर खुशहाली, आज सभी हम मैल छुड़ाकर, आज सभी हम मैल छुड़ाकर रंग दे अंतर के गढ़ सारे,
ले आई होली रंगों के फव्वारे। इस होली के त्योहार में अपने अंतर को, हृदय को इस प्रकार धो डाले कि आपस में वैर भाव नष्ट हो जाए और हम प्रेम के साथ एक दूसरे के गले मिलकर इस रंग भरे त्योहार को खुशी, उल्लास, उमंग, धैर्य के साथ मनाएं, जिससे इस विश्व को लगे कि हिंदू धर्म में सभी त्योहार कितने पावन, मर्यादित और प्रेम भरे होते हैं। आज सभी हम मैल छुड़ाकर रंग दे अंतर के गढ़ सारे। आज सभी हम मैल छुड़ाकर रंग दे अंतर के गढ़ सारे। ले आई होरी रंगों के फव्वारे। ले आई होरी रंगों के फव्वारे। नाचो गाओ ढोल बजाओ मस्त बने मतवारे। ले आई होरी रंगों के फव्वारे। ले आई होरी रंगों के फव्वारे। तो अपनी होली का त्योहार प्रेम, आनंद, उमंग, धैर्य, मर्यादा के साथ मनाए और कमेंट में लिखे जय होली के, जय होली के।